अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप सब खैरियत से होंगे। आज बहुत ही यूनिक बेकरी स्टाइल की चिकन ब्रेड की रेसिपी आपसे शेयर कर रही हूँ। अंदर से जूसी, ऊपर से सॉफ्ट, बहुत ही मज़े की ये रेसिपी है। तो अगर आप घर पे बनाना चाहें तो बहुत आसानी से बना सकते हैं। और मेरी वीडियो एंड तक देखिए और सारे स्टेप आपने फॉलो करने हैं, तभी इतनी अच्छी ब्रेड आपकी बनेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 2 टीस्पून मैंने इसमें शुगर डाली है। 1.5 टीस्पून इसमें नमक डाला है, या आप अपने हस्बे ज़ायका भी डाल सकते हैं। 1.5 टीस्पून इसमें ईस्ट जाएगा। और तकरीबन 400 ग्राम इसमें मैं मैदा शामिल करूँगी। थोड़ा सा मैंने नीम गर्म पानी डाला है। ऑप्शनल है, आप दूध भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं प्लेन बना रही हूँ, दूध मैं इसमें नहीं डाल रही क्योंकि फिलिंग में मैं दूध डालूँगी। और इसको अच्छे से मैंने थोड़ा सा मिक्स कर लिया ताकि चीनी का दाना बिल्कुल ख़त्म हो जाए। 400 ग्राम इसमें मैं मैदा शामिल कर रही हूँ और नीम गर्म पानी से हमने इसको एक सॉफ्ट सा डो बनाना है, ताकि बहुत टाइट अगर होगा तो हमारी ब्रेड बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं बनेगी। इसलिए हमने जितना सॉफ्ट आप बना सकते हैं तो डो को उतना ही सॉफ्ट हमने बनाना है। और बिल्कुल नीम गर्म पानी से ही हमने गूंदना है ताकि तकरीबन 1 से 1.5 घंटे में अच्छे से ये राइस हो जाए और इतनी सॉफ्ट हमारी फिर ब्रेड बनेगी। तो अच्छे से हमने इसको गूंदना है और तकरीबन 10 मिनट के लिए इसको छोड़ दूंगी। और 10 मिनट के बाद इसको दोबारा से हमने गूंदना है, उसी से उसका टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा। तो 10 मिनट के लिए इसको मैं कवर करूंगी और 10 मिनट के बाद ही इसमें बटर या ऑयल हमने शामिल करना है। अब 10 मिनट हो गए हैं। 10 मिनट के बाद अब इसमें मैं ऑयल शामिल कर रही हूँ। तकरीबन 3 खाने के चम्मच इसमें ऑयल मैंने शामिल किया है। अगर आपने बटर यूज़ करना है तो 2 खाने के चम्मच आप इसमें बटर यूज़ कर लें। और अब इसको मैं अच्छे से दोबारा से फिर गूंदूंगी। आप देख सकते हैं कि डो कितना सॉफ्ट है और इसी तरह आपने सॉफ्ट रखना है। जितना सॉफ्ट होगा उतनी ब्रेड हमारी सॉफ्ट बनेगी। और अब इसको राइस करने के लिए टाइम दूंगी। तकरीबन 1 से 1.5 घंटे में ये अच्छे से राइस हो जाएगा। बिल्कुल अच्छे वाला राइस हमने इसको करना है। जितना अच्छा ख़मीरा होगा उतनी अच्छी सॉफ्ट ब्रेड बनेगी। इसको अच्छे से हमने कवर करना है और अब इसकी फिलिंग बनाएंगे। बहुत ही ज़बरदस्त सी फिलिंग इसकी बनानी है, क्योंकि जितनी अच्छी फिलिंग होगी उतनी ही ब्रेड का जायका अच्छा होगा। तकरीबन 300 ग्राम मैंने चिकन लिया है, छोटे छोटे से क्यूब में मैंने काट लिया है। आप इसको कीमा भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन क्यूब में बहुत ही अच्छा जायका आएगा। तंदूरी मसाला या चिकन टिक्का मसाला ले ले 2 खाने के चम्मच, चिकन पाउडर 1 खाने का चम्मच और 2 खाने के चम्मच दही मैंने इसमें शामिल किया है। अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। तकरीबन 10 से 15 मिनट, कम से कम 10 से 15 मिनट, और ज़्यादा से ज़्यादा आप 1 घंटा 2 घंटे भी रख सकते हैं। इसको कवर करेंगे ताकि अच्छे से ये इसमें मसाले भी मिक्स हो जाए और अच्छे से टेंडर हो जाए चिकन। और अब इसको थोड़ा सा कलर देने के लिए, अगर आपने तंदूरी मसाला डालना है तो कलर ना डालें, और अगर तंदूरी मसाला नहीं डाल रहे तो थोड़ा सा फूड कलर हम इसमें ऐड करेंगे। और 1 टीस्पून इसमें मैंने सिरका डाला है। इससे चिकन जो है, एक तो इसमें से स्मेल वेल कुछ नहीं आएगी, दूसरा ये बहुत टेंडर हो जाएगा, बहुत जल्दी ये गल भी जाएगा और जूसी रहेगा। इसका पानी बिल्कुल ड्राई नहीं होगा। तो जैसे बिल्कुल ड्राई चिकन होती है वो नहीं होगी, इससे बहुत ही जूसी रहेगा। तो अब इसको मैं कवर करूँगी और जैसे ही इसके आधा घंटा हो जाएगा तो उसके बाद हम इसको पकाएंगे। आधा घंटे के बाद मैंने 2 खाने के चम्मच ऑयल एक पैन में लिया है और उसमें क्रश किया हुआ लहसुन मैंने डाला है 2 खाने के चम्मच। आप 2 से 3 जितना आपको लहसुन पसंद है, लहसुन खानों में ज़्यादा ही डालना चाहिए। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। और हल्का सा मैं इसको सौते करूँगी और उसके बाद मैंने बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ प्याज इसमें शामिल करना है। आप चॉपर में से भी निकाल सकते हैं और ख़ुद कटिंग बोर्ड पे भी आप इसको बारीक चॉप कर सकते हैं। तो जैसे ही थोड़ा सा ये ब्राउन हो जाएगा, ब्राउन तो नहीं बल्कि हल्का सा इसका कलर चेंज होने लगेगा, तो मैं इसमें प्याज शामिल कर लूँगी। ये प्याज मैंने एक मीडियम साइज़ का लिया था, ये शामिल कर लिया और तेज़ आंच पे हम इसको पकाएंगे। और जैसे ही प्याज थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएंगी तो अब इसमें मैं चिकन शामिल करूँगी। प्याज को हमने ब्राउन नहीं करना। चिकन शामिल करके बिल्कुल तेज़ आंच पे हमने इसको पकाना है ताकि ये ज़्यादा पानी ना छोड़े और ये बहुत ही जूसी रहे। तो बहुत जल्दी ये पक जाएगा क्योंकि हमने इसको मैरिनेशन का टाइम बहुत ज़्यादा दे दिया था, तो ये बहुत जल्दी ये गल जाएगा। चिकन वैसे भी जल्दी गल जाती है। जैसे ही इसने अपना पानी थोड़ा सा ड्राई करना शुरू कर लिया, दोनों साइडों से थोड़ा सा पक गया है, बस जैसे ही थोड़ा सा चिकन कलर चेंज कर ले तो हमने इसमें दूध डालना है। ये फुल क्रीम दूध है, जो हम घर में दूध लेके आते हैं वही दूध है। तकरीबन 1 कप मलाई जो उसके ऊपर होती है, मलाई समेत मैंने इसमें डाल दिया है। अगर आपने पैकेट वाली क्रीम यूज़ करनी है तो आप 3 से 4 खाने के चम्मच यूज़ कर लें। तो इसके साथ दूध भी मैंने डाला है और अब इसको मैं कवर कर लूँगी। ब्लैक पेपर थोड़ा सा डाल लूँगी हस्बे ज़ायका, और इसको कवर कर लूँगी और इतना पकाऊँगी ताकि ये दूध और मलाई अच्छे से इसमें ड्राई हो जाए और एक यकजान हो जाए चिकन, और अच्छा सा हम इसको फ्राई कर लेंगे।
तो थोड़ी देर कवर करने के बाद अब इसकी मैं बुनाई कर रही हूँ। और देखिए अब थोड़ा थोड़ा सा इसमें ग्रेवी है, तो इसी में मैंने एक मीडियम प्याज बिल्कुल बारीक स्लाइस किया हुआ शामिल किया है। इसका बहुत ही अच्छा जायका आएगा, ऑप्शनल है, अगर आपने शामिल करना है तो शामिल कर लें। शिमला मिर्च है तो वो भी आप इसमें शामिल कर सकते हैं। और जितना आप वो कहते हैं ना कि जितना गुड़ डालोगे उतना ही मीठा होगा। जितना आप जो चीज़ें आपने डालनी है डाल सकते हैं, वेजिटेबल भी डाल सकते हैं। और अब आप देख सकते हैं अच्छा सा ये ड्राई हो गया है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब इसको मैं उतार दूंगी और इसको थोड़ा सा हमने रूम टेम्परेचर पे ठंडा करना है, क्योंकि जब हम इसकी फिलिंग करेंगे तो गर्म आपने बिल्कुल भी फिलिंग नहीं करनी। तो अब हम देखते हैं डो बहुत ही अच्छे से राइज़ हो गया, आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से नरम सा और बहुत अच्छा ख़मीरा हो गया है। अब इससे एक ब्रेड के लिए मैंने निकाल दिया है। और आपने जितने भी लंबे साइज़ के बनाना है आप बना के कट कर सकते हैं। तो मेरे पास जितना बोर्ड है मैं उतना ही कर रही हूँ, उतने ही मैं उसको लंबा करके और आपको दिखा रही हूँ कि किस तरह हम ब्रेड बनाएंगे। तो ये एक पेड़े के लिए मैंने अच्छा खासा बड़ा पेड़ा है और इसका मैंने हल्के हाथों से पेड़ा बनाना है, ज़्यादा टाइट हमने नहीं करना। पिज़्ज़ा में या ब्रेड वगैरह में हमने आटे को हाथों से ज़्यादा टाइट नहीं करना। मैं अक्सर बेलन से भी नहीं करती, अगर आपने बेलन से रोलर से करना है तो आप उससे कर ले। मैं ज़्यादातर हाथों का इस्तेमाल करती हूँ। ख़मीरा आटे में बेलन का कोई भी काम नहीं है, नहीं हो सकता उससे सही सीधा, इसलिए हाथों से अगर आपका डो नरम है तो हाथों से बहुत ही अच्छे से आप इसको कर सकते हैं। तो अब इसको लंबाई में मैंने थोड़ा सा बेलना है, तो आप हाथ से भी कर सकते हैं और आप बेलन से भी कर सकते हैं, जिस तरह आपको इजी लगे। और हमने इसको बिल्कुल पतला करना है, हमने मोटा इसको नहीं रखना, बिल्कुल पतला करना है। जितना आप पतला कर सकते हैं आप इसको पतला कर लें। जैसे आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल रोटी की तरह पतला कर लिया है। और ये चीज़ मैंने घर पे ही बनाई हुई थी, मोज़रेला चीज़ इसमें यूज़ करूँगी, आप चेडर और मोज़रेला दोनों भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसी तरह लंबाई में चिकन की फिलिंग रखेंगे, अच्छी खासी फिलिंग रखनी है, बिल्कुल कंजूसी नहीं करनी, क्योंकि जितनी ब्रेड अंदर से भरी हुई होगी उतना ही जायका अच्छा आएगा। तो ये फिलिंग मैंने कर ली और अब इसके ऊपर थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ डालूँगी, थोड़ी सी मैं इसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस डालूँगी। आप पिज़्ज़ा सॉस भी डाल सकते हैं, केचप भी, चिली गार्लिक भी डाल सकते हैं, जो भी आपको सॉस अच्छी लगती है वो आप डाल दें। तो ये पिज़्ज़ा सॉस मैंने थोड़ा थोड़ा करके डाल दिया है और आप इसमें ऑलिव भी रख सकते हैं। तो जो चीज़ें आपको पसंद है आप इसमें फिलिंग कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी ये बनेगी। मैं इसको एक पैन में बना रही हूँ, आप इसको ओवन में भी बेक कर सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि एक दफ़ा मैंने इसको फ़ोल्ड किया और अब हमने ज़्यादा इसको फ़ोल्ड नहीं करना और बारीक बारीक आगे जो रोटी बच गई है, जो डो है जो बच गया है, उसमें हमने बारीक बारीक कट लगाने हैं। जितने आप बारीक लगाएंगे उतने ही दिखने में अच्छे लगेंगे और इसी में हमने इसको दोबारा से फ़ोल्ड करना है। और अब इसको मैं पीसेस में कट करूँगी। तो अगर आपने लंबाई में पूरी ब्रेड बेक करनी है तो पूरी भी हो सकती है, लेकिन मैं इसको कट करके बेक कर रही हूँ। और ये तकरीबन 20 से 25 मिनट लेगा अगर आपने किसी पैन में बेक करना है। तो ये देखिए अभी आपको मैं दिखा रही हूँ, आप ऊपर से एग भी लगा सकते हैं और ऑयल और दूध को मिक्स करके भी लगा सकते हैं। मैंने ऑयल और दूध को मिक्स करके लगाया है। और अब थोड़े से मैं वाइट तेल इस पे लगा रही हूँ, ऑप्शनली आपने लगाने हैं या नहीं लगाने, आपकी अपनी मर्ज़ी। वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब किए बगैर बिल्कुल भी मत जाइएगा। पतीली को मैंने तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लिया था और उसके बाद मैंने बेकिंग टाइम इसको 20 मिनट दिए हैं। और 20 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा इसका गोल्डन कलर आ गया है। यहाँ अब अफ्तारी का टाइम होने वाला है। बहुत ही सॉफ्ट है और गर्म है, इसलिए मैं आपको तोड़ के नहीं दिखा सकती। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।